Hi everyone, thank you so much for coming here and supporting Icewear and our wonderful team of Icewear. Aslam Khan, the director, our superstar Simba Nagpal, and Shekhawat, our beautiful heroine. I think it's all fallen into place very beautifully. मेरा काम था मैंने गाना बनाया और मुझे एक ऐसा गाना बनाना था विच वॉज वेरी रिलेटेबल, क्योंकि यू नो लोग आजकल बहुत सीरियस गानों से हम थोड़े से थक चुके हैं और एंड वी हैव गॉन थ्रू वेरी ट्राइंग एंड चैलेंजिंग टाइम्स. अब हमें डांस करना है, हमें मज़े करने हैं, हमें सेलिब्रेट करना है. वी वॉन्ट कम बैक टू लाइफ टू दीज इवेंट्स वंस अगेन. एंड आई स्वेर हम बोर हो गए थे ना घर पे बैठे बैठे. सो आई स्वेर इज अ वेरी कोलोकियल फेज विच आई थिंक एवरीबडी रिलेट्स टू. So we came up with this idea, and my very favorite team from Chandigarh, KP Music and Sukhveer, and you know, so we worked together on this song. Iske kuch hi hafte pehle mera ek aur bhi song unhi ke saath aaya tha, which Aslam has only directed, Neendra. But I think Icewear mera bahut favorite hai because isme ek bahut Spanish Latino flamenco vibe ko maine genre ko element ko use kiya hai is gaane mein, and I love playing the guitar. And there's a lot of guitar elements in this song. So that's what my journey was with Icewear. And then when I got to know that Aslam is directing the video, and then I got to know, Simba Nagpal is in the video, and then Ansh is there. And मैंने जब video देखा, so I swear, it's amazing, it's mind blowing. That's what I have to say about Icewear. Yeah, I'm very very happy with Icewear. Honestly speaking, I didn't think I'll be able to shoot it in one day with such good output. But hats off to the actors because मैं तो पीछे था, but these guys were in front. They have to look good. They were melting on set. Literally, they were melting. I mean, I'm realizing I'm getting those memories back again. And Simba तो मतलब ऐसा था कि he's so fair. कि उसको डर लग रहा था कि कहीं ऐसा ना हो जाए एक शेड भी कम हो जाए मेरे स्किन का. कम से कम नहीं तो पांच शेड कम हो गए. पांच शेड कम हो गए तो मेरे हिसाब से वो डबल पेमेंट नहीं मांगी उसने, वही बहुत बड़ी बात है. बट नो ऑनेस्टली स्पीकिंग हैट्स ऑफ टू देम बिकॉज दे पुल्ड इट ऑफ वेरी वेल. आई एम वेरी हैप्पी विद द आउटपुट. ऑनेस्टली स्पीकिंग मैं अभी जब यहाँ से खड़े होकर वीडियो देख रहा था तो सच में ऐसा लग रहा था कि कोई फिल्म का गाना है. मतलब ये एक म्यूजिक वीडियो का गाना तो है ही, बट एक्चुअली इसका जो लुक लग रहा था और जो एक हीरोइज्म और जो एक हीरोइन की जैसे एक एंट्री होती है और वो सारी चीज़ें होती है, इट लुक लाइक अ फिल्म सॉन्ग. एंड शी हैज़ डन अ ब्रिलियंट जॉब इन सिंगिंग, नो डाउट अगेन. एंड इट्स वन ऑफ माई फेवरेट ट्रैक्स ऑल्सो. आई स्वेयर, आई एम नॉट लाइंग अबाउट इट. इट्स वन ऑफ माई फेवरेट ट्रैक्स. एंड इफ यू सी राइट नाउ, इंटरेस्टिंगली ऑन फेसबुक एंड ऑन इंस्टाग्राम ऑफ जी म्यूजिक, आई डोंट नो फॉर वॉट रीजन्स, बट इट्स डूइंग वेरी वेल. द व्यूज Of the promo? Of the promo, of just the teaser, I saw it had a lot of likes and views on it, which generally is not the case. I know it's a very small thing, but you come to know from this little thing, you come to know that the song is really getting accepted, and I'm just hoping that it really does well. Keeping my fingers crossed. Yes. Super. Yes. Absolutely, it is. सो मैं बोलना चाहूँगा कि सबसे पहले तो जब मैंने गाना सुना तो शिवानी जी की आवाज़ एकदम ही नेक्स्ट लेवल थी. एंड मुझे बहुत ही, एक्चुअली आई एम वेरी पैशनेट अबाउट म्यूज़िक, एंड बहुत कम गाने ऐसे होते हैं, मेरे को बहुत म्यूज़िक वीडियोस पहले ऑफर हुए हैं, बट मुझे कभी जो गाना दिल पे छू जाता है ओनली परफॉर्म दैट, मैं वही करने की कोशिश करता हूँ. एंड आइसवेयर वॉज द फर्स्ट सॉन्ग दैट आई कनेक्टेड विद, एंड आई बिलीव दैट द यूथ विल कनेक्ट टू इट. And I was like, absolutely, like, this is one of those songs which I have always wanted to do. And finally, aaj wo din aa gaya hai ki uska launch ho raha hai. And I loved the song completely. And Aslam bhai ke saath direct karne ka maza bahut hi zyada mazedar tha, aur bahut hi kuch unse seekhne ko mila. Not only about direction, not only about acting, he was always there to support us, but also, you know, about humanity, about how you you know, treat other people, how you treat your artists, how you treat everyone on the set. उन्होंने हमको तो बोला that we were melting, but at the same time वो भी कहीं छाँव में नहीं बैठे थे. He was melting along with us, and मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई भी director करते हैं on a normal basis. And he was like always giving it his best, and he was always into the song. वो दिख रहा था जो belief उनका था, जो पैशन उनका था डायरेक्शन की तरफ, वो चीज़ दिख रही थी. एंड
आई लव शूटिंग विद असलम भाई एंड आई लव शूटिंग फॉर शिवानी मैम एंड एट द सेम टाइम अंश जी के साथ काम करके बहुत ही मज़ा आया. बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा कि यू नो कि अभी कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए या अबाउट द केमिस्ट्री. इफ़ आई टॉक अबाउट हाउ पीपल से इट मोस्टली कि यू नो द केमिस्ट्री, हाउ द केमिस्ट्री इज़ लुकिंग, सो वो एक नेचुरल केमिस्ट्री आई थी. कभी भी ऐसा नहीं लगा दैट यू नो दैट शी इज़ फीलिंग ऑकवर्ड, कभी ऐसा नहीं लगा दैट आई एम फीलिंग ऑकवर्ड. इट वॉज़ वेरी नेचुरल, जो भी कुछ हुआ बहुत ही नेचुरल हुआ. भले ही एक्टिंग का वो केस हो चाहे वो डायरेक्शन, एवरीथिंग वाज सो नेचुरल कि जो भी पर्दे पे दिख रहा है इट्स ऑल, वी डिडंट एक्ट इट आउट ओनली, वी वर जस्ट ग्रूविंग ऑन द सॉन्ग. सो एब्सोल्युटली इट वाज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस एंड आई होप द सॉन्ग डज गुड. आई स्वेयर, थैंक यू, आई स्वेयर. इट माई फर्स्ट सॉन्ग, तो मैं ये बताना चाहूँगा, मतलब इट्स द सेम थिंग ओनली एक्चुअली द एक्सपीरियंस ओवरऑल, जो गाने का जो वाइब है, जो हमारे डायरेक्टर साहब का वाइब है, जो हमारी मैम का वाइब है, उसके अंदर आई जस्ट लाइक टू से दैट इट्स द एक्सपीरियंस ओनली द ओवरऑल. इट वाज जस्ट अ डे जिसके अंदर हमने शूट किया. आई विश हमारे पास एक और दिन होता, लेकिन एक दिन में जो हमने शूट किया इट्स लाइक यू नो कैसे किया है, इट्स ओनली वी नो. एंड इट्स लाइक सो फुल ऑफ पैशन, फुल ऑफ एनर्जी एंड फुल ऑफ यू नो एवरी थिंग, एवरी इमोशन दैट एग्जिस्ट एक्चुअली. मुझे इनका वो गाना बहुत अच्छा लगता है, जिंदा हूँ मैं. दैट्स लाइक सो फुल ऑफ एनर्जी एंड इट गिव्स मी सो लाइक जैज वाइब्स इन हर वॉइस. आई एम टॉकिंग अबाउट यू नो लाइक द पेज, द एनर्जी, वो सब सुन के पता चलता है लाइक हाउ पैशनेट शी इज टुवर्ड्स हर वर्क. थैंक यू. एंड शी इज एक्सट्रीमली टैलेंटेड एंड आई एम हैप्पी कि मेरा पहला गाना शिवानी जी ने गाया. दैट इज सो स्वीट ऑफ यू. थैंक यू सो मच. पहली चीज़ तो आई स्वेयर कि मुझे सब लोगों को देख के इतना एक्साइटेड हो रही है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. आई स्वेयर. और इतना जैसा शिवानी जी ने बोला कि हम लोग आई स्वेयर तो दिन में बहुत बार बोलते हैं कि आई स्वेयर ये हो गया, आई स्वेयर वो, और ये बहुत कैची है ये वर्ड. जब मैंने पहली बार गाना सुना था तो नींद में भी मेरे दिमाग में वही चल रहा था, प्रैक्टिस करनी है, आई स्वेयर तेरे ना मैं लुपिया हो गया. सो इट्स वेरी कैची एंड बहुत अच्छा लगा मुझे इन लोगों के साथ में काम करके, असलम के साथ, सिम्बा के साथ. और जैसे सिम्बा ने बोला कि कुछ भी ऑकवर्ड नहीं था, मुझे लगा था एक्टर, बिकॉज यू नेवर नो कभी किसी का यू नो कुछ लोग अपने बिहेव में अलग बिहेव करते हैं कुछ. सिम्बा का बहुत ही इज़ वेरी डाउन टू अर्थ, बहुत ही इतनी धूप होने के बाद भी एकदम काम थे और बहुत प्यार से उन्होंने शूट किया, बहुत अच्छा रहा. और पहले भी मैंने बहुत सारे किए हैं गाने और भी बहुत सारी चीज़ें, बट एक चीज़ हमेशा होती है कि बहुत बार होता है कि हम लोग जब आर्टिस्ट काम करते हैं तो डायरेक्टर बहुत ही ज़्यादा चीज़ों में गुस्सा होने लगते हैं, कभी कुछ ये नहीं हो रहा वो नहीं. बट असलम तो इतने कूल थे पूरे सेट पे, इतने धूप होने के बाद भी मतलब कुछ भी प्रेशर ही नहीं था. हम लोगों को लगा था हमसे होगा या नहीं, बट असलम का ये था कि कर लो आप जैसा हो रहा है अच्छे से करो, अच्छे से करो. सो बहुत अच्छा लग रहा है मुझे ये गाना करके. एंड शिवानी आपकी वॉइस बहुत ही प्यारी है, बहुत ही स्वीट, एक जो प्योर वॉइस जो होती है ना, पीसफुल वाली, वो शिवानी आपके दो अवतार्स हैं, आप प्रोडक्शन असिस्टेंट प्लेन जेन लुक एंड देन ड्रीमी लुक इन टू द ग्लैमर लुक एंड एवरीथिंग, सो द होल कॉन्सेप्ट स्टोरी, इट्स अ ब्यूटीफुल स्टोरी, दैट्स परफेक्ट जस्टिस टू माई सॉन्ग. 3.5 minutes, what can you, 3 minutes, yeah. आपसे सवाल है कि आज जो मतलब माहौल है, पहले पिक्चर बहुत ज़्यादा होता था, गाना गाने में पिक्चर में गाने होते थे, लेकिन अब एल्बम का जमाना है, अब गानों में पिक्चर होती है, ये कैसे आ गया?
आ ऐसे गया क्योंकि हम हिंदुस्तानी लोग हैं, हम दिल से हिंदुस्तानी हैं, हमारा जो सब कुछ है, वी हैव बीन ब्रॉट अप विद सॉन्ग्स, तो हमारे दिलों में गाने बस चुके हैं, वी ऑल आर पैशनेट अबाउट म्यूज़िक, और हमें बहुत मज़ा आता है जब हम गानों में कहानियाँ देखने को मिलती हैं, जब यू नो, एंड दिस सॉन्ग इज़ जस्ट लाइक दैट, कि ये गाना है और उसमें कहानी देखने को मिलती है, इट्स शॉर्ट, इट डजंट टेक मच ऑफ योर टाइम, एट द सेम टाइम यू वांट अ ग्रूव, यू कैन लिसन टू इट, यू वांट अ एक्सप्लोर समथिंग, यू वांट अ एक्सपीरियंस अ स्टोरी, यू कैन वॉच इट, सो दैट इज़ द थिंग कि और मेरे ख्याल से ये बहुत ही अच्छी चीज़ है जो लाइफ में आई है, कि यू नो म्यूज़िक वीडियोज़ एंड एवरी थिंग, कि बहुत ही शॉर्ट स्पैन में हम लाइफ के कुछ एक्सपीरियंसेस बहुत जल्दी शेयर कर देते हैं लोगों के साथ, सो आई थिंक दैट्स प्रीटी अमेजिंग। जो सॉन्ग्स होते हैं मतलब जैसे पंजाबी सॉन्ग्स हैं, भोजपुरी सॉन्ग हैं, वो बहुत आगे निकल गए, मैं इस चीज़ में बिलीव नहीं रखता, मुझे लगता है कि हर लैंग्वेज के सॉन्ग्स बहुत ही ज़्यादा चलते हैं, इट्स जस्ट अबाउट द पीपल, उनकी चॉइसेस, कुछ लोग रॉक म्यूज़िक के साथ कनेक्ट करते हैं, कोई लोग जैज के साथ करते हैं, कोई बॉलीवुड सुनना पसंद करते हैं, तो कोई लोग म्यूज़िक सुनते ही नहीं है, सो इट डिपेंड्स ऑन द टाइप ऑफ पर्सन यू आर, तो मैं यही बोलना चाहूँगा कि मुझे नहीं लगता बिल्कुल भी कि हिंदी सॉन्ग्स ने कुछ कम किया है लाइफ में, मेरे ख्याल से दे आर डूइंग वेरी गुड, एंड आई होप कि हमारा भी हिंदी सॉन्ग बहुत अच्छा करेगा, थैंक यू। Of course, yeah. So you people, you guys are my the backbone of my song. Finally, it is. I love the wood on this. Yeah, you do. Yeah. This is your poster. Is this your poster? Yeah. Of course. It's a Fender. Oh wow! Even I have a Fender screen. You play the guitar? Yeah, but not as well as. तुम ले आते अपना गिटार भी यार मजा आ जाता है. गाड़ी में पड़ा है. गाड़ी में पड़ा है. Seriously? You want me to get the electric? Get it. Not as well as our but the electric. Yeah, I'm gonna give him the guitar. Oh yeah. So are we singing I Swear? Anything you want. So you can join and Simba will also sing along. I swear. Come on, everybody sing along. I swear. I swear. Pata nahi hai ki yaar ho gaya. I swear. Tere de bin dil na lage. I swear. Ye bhi gaati hai, wow. मांगू बस मांगू तुझे रब से आई स्वेर तेरा ही बुखार हो गया आई स्वेर तेरा ही बुखार हो गया आई स्वेर तेरे न मैनु प्यार हो गया आई स्वेर पता नहीं प्यार हो गया आई स्वेर तेरे तो बिन दिल ना लगे आई स्वेर तेरे तो बार हो गया आई स्वेर ओके सो फॉर सिम्बा आई एम गोइंग टू सिंग जिंदा Oh, thank you, oh my God. Yes. Maut sharminda Jism jahan Sab zinda hai Hawa kafn hai Saansi dafn hai मिट्टी मिट्टी है सब जिंदा हूँ मैं किसके लिए जिंदा हूँ मैं किसके लिए Yes I'm alive चोट ही चुनी Thank you.
जिंदा हूँ Loved it. Thank you so much. I swear, maza aaya. I swear. Simba is going to play for us now. Oh no. No. Wow. Okay, but I need a pick for that, dude. I'm an electric guitar person. There would be a pick in the. I've never tried with this. Fingers. Electro hona chahiye in the case. Yeah, he's okay. Gonna get it. Are you gonna sing if I play? Of course, we'll all sing. Okay. Yeah. Which song though? anything that you know how to play. अच्छे से नहीं आता है. बोला है कि कोई big song. Your favorite song? As long as you know, even to play the basic chords. You to sing with me. I'm singing with you for sure. For sure. Yeah. That's why I love it. Mama, take that badge for me. No, I don't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. And it feels like I'm knocking on heaven's door. Super. Pretty good chords. Yeah. Thank you so much. Super.